सरसों के फूल अब बीज का रूप ले रहे थे। देख देख दुलारी अघा रही थी। हे भोला बाबा, इस साल बढ़िया सरसों हो जाए। साल भर घर का तेल खाएंगे। नन्हकू को भी जी भर के मालिश करेंगे। पिछले साल जाड़ा में कितना पानी पड़ा था। बीज भर भी सरसों नहीं बचा। कुछ बेचा भी जाएगा, बंधकी खेत छूट जाएगा। सबसे बढ़िया खेत बंधक लगाना पड़ा। मटर की छिमियां भी धीरे धीरे भर रही थी। दिन भर निकलकर खेत देखना पड़ता है। आते जाते जिसके हाथ लगे निकाल लेते हैं। मना करो तो उल्टे लड़ने लगेंगे। दुलारी माथा पर सरकते आंचल खींचकर वही धूप में नारियल तेल पिघलाने बैठ गई। राजकिशोर नल चलाकर पानी भर रहा था। बथुआ साग में लहसुन मिर्च मिलाकर गरम गरम उसना चावल का भात और मूली देकर अपना खाना भी लेकर बैठ गई। ई साग भात के आगे तो 56 प्रकार भी फेल है न दुलारी? राजकिशोर ने कहा। पीतल के लोटे से पानी देते दुलारी ने हाँ में गर्दन हिलाया। दुलारी, फगुआ बाद सब निकल रहे हैं बाहर। अब सब कल कारखाना खुल गया है। चलोगी? उद्धरण चिन्ह। दुलारी सोच में पड़ गई। पहले उसे लगता था जो बाहर कमाने जाता है बहुत पैसा कमा कर लाता है। महीना 2 महीने ये लोग गांव में रहते, खूब पान खाते, हीरो बनकर निकलते। इनकी औरतें सुनार के पास जाकर कभी पायल बनवाती, कभी नया बाली पहनती। ये लोग बूढ़े सास ससुर के चलते नहीं जाते। थोड़ी सी जमीन थी, खाने भर हो जाता था, पर शहर वालों के जैसे कहाँ रह पाते। उसी के गांव की झुमकी, जब से आदमी बाहर गया, हाथ में दिन रात फोन लिए घूमती है। बहुत मना कर राजकिशोर को भी उसने झुमकी के पति साथ लगाया। सूरत में कहीं कपड़ा मिल में काम था। 6 महीने बाद लौटा तो गले के पास की एक एक हड्डी बाहर निकल गई थी। खाना कितना कम खाने लगा था। यहाँ की हरी साग सब्जियों को देख आंख से पानी बहने लगा। आंगन में बंधी गाय का दूध रोटी के साथ मसल कर खाया तो कहने लगा, ये अमृत वहाँ कहाँ। इस बार दुलारी ने भी पायल बनवाया। राजस्थानी बांधनी की जरी लगी सारी पहन खूब मटक रही थी। छुट्टी खत्म हुई तो राजकिशोर चला गया। दुलारी ने सोचा इस बार तो पक्का झुमका बनवाऊंगी। खेत का काम तो भोजू को बटाई पर दे दिया। खाने बैठी तो राजकिशोर की याद आ गई। कैसे कहा उसने ये सब वहाँ नसीब कहाँ। जाने कैसा जगह है, साग सब्जी सोना चांदी के भाव मिलता है। दूध दही पर भी आफत। यहाँ तो खेत में ही निकल आता सब। देशी गाय सेर भर दूध देती है, लेकिन मीठा इतना कि चीनी भी न मिलाओ। जाते समय जितना घी था सब दे दी। कुछ नहीं तो इसी से भात रोटी खा लेना। मना किया राजकिशोर ने। एक कमरे से 8-10 लोग रहते हैं, कितने दिन चलेगा घी। छुपा के थोड़े कोई खाता है। फिर भी दे दी। जाते समय दुलारी को भी एक फोन खरीद कर दे गया। हाल चाल बताता रहता। इस बार आने में साल लग गया। मालिक का काम बढ़ गया है। ज्यादा काम करो तो ऊपरी आमदनी भी। फोन पर थोड़ा ही बात करता। आया तो वही गाल धन से, आंख बाहर, उंगलियों में घट्टे पड़े थे। बालों को कंधे तक बढ़ाकर बार बार उंगलियां फिराता। दुलारी ने झुमके भी बनवा लिए। एक कोठरी ढलाई करा ली। अब छत पर बैठकर वह भी सड़क पर आते जाते गाड़ी देखेगी। एक धूप का चश्मा उसके लिए भी लाया था। चलेगी दुलारी तू भी, वहाँ औरतें भी काम करती है। राजकिशोर ने पूछा। हाँ हाँ, हम भी जाएंगे। झट अपनी तैयारी भी कर ली। बूढ़े सास ससुर पहले तैयार नहीं थे, पर बेटे ने खाने का कष्ट बताया। यहाँ आकर अब नया कमरा लेना पड़ा। खाने का आराम हुआ पर खर्च बहुत बढ़ गया। औरत के आने पर अनेक इंतजाम करने पड़ते हैं। कपड़ों को रंगाई से पहले बांधने का काम दुलारी को भी मिला। दोनों पूरे दिन काम करते रहते। राजकिशोर बंधे कपड़ों को खोलते पानी में डालता, उलट पलट कर निकालता। उसके गांव के बहुत लोग इधर थे। कुछ दिनों से बीमारी की खबर आने लगी। कल कारखाने बंद होने लगे। कच्चा माल कम पड़ने लगा। मालिक ने पैसे देकर सबको घर जाने कहा। ट्रेनें बंद हो गई। जैसे तैसे ट्रकों में लटक कर सब आए। इधर भी बीमारी का हल्ला था। एक दूसरे से मिलना जुलना बंद। घर से बाहर निकलना बंद। गांव में पुलिस घूमती। 2 से 3 महीने बीत गए। इस बार बारिश खूब अच्छी हुई। राजकिशोर ने अपनी खेती की तरफ ध्यान दिया। आदत छूट चुकी थी पर भुला नहीं था। खूब बढ़िया धान हुआ। अगली बार सब्जी के साथ गेहूं भी। बीमारी फिर एक बार बढ़ने लगी। मालिक को फोन करता तो यही जवाब आता, काम नहीं है। इधर अपने हाथ लगने से खेत लहलहा गए। गाय ने भी बछिया को जन्म दिया। दुलारी भी ननकू को पाकर निहाल। अब तो जाने का मन ही नहीं होता। इधर ही कोई छोटा मोटा काम करते हैं जी। अपने घर में रहेंगे तो घर का खाएंगे और राजा बनकर रहेंगे। दुलारी ने कहा। सही कह रही हो दुलारी, हमको भी जाने का मन नहीं है। राजकिशोर ने पीले गेंदा के फूल दुलारी के हाथ रख दिया।
ये क्या है? हम इसकी खेती करेंगे, ये भी अच्छी आमदनी देता है। राजकिशोर ने कहा, हाँ दुलारी के गाल भी फूल जैसे खिल